उम्मीद है तुम दोनों भाइयों की बहस की वजह मैं नहीं होंगी। इससे तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं। कोई भी हमारे दरमियान नहीं आ सकता, यहां तक कि तुम भी नहीं। मुझे नहीं लगता वो आएगा। इंतजार करते हैं अभी। क्या फोन पर आपसे बात हुई थी मेरी? क्या तुम दोस्त हो अली के? ज़ुमरुद, एक सेकंड। पहले मुझे पैसे तो दो। अच्छा, तो पहले पैसे चाहिए तुम्हें? पैसे लेकर ही कुछ बताऊंगा मैं। हमें बस ये बता दो कि इस लड़के को कैसे जानते हो। मैं नहीं बताऊंगा तुम्हें कुछ भी। एक मिनट रुको। ज़ुमरुद, ये बदमाश लगता है मुझे। ट्राई करते हैं। पहले मालूमात फिर पैसे। बताओ मुझे। रमजान है उसका नाम। तुम उसे कैसे जानते हो? जब वो फौज में था तब से। झूठ मत बोलो हमसे। चलो भाई, बस बहुत हो गया। हाथ तोड़ दूंगा। माफ कर दो मुझे। दफा हो जाओ यहाँ से। यहाँ मियाँ बीवी चहलकदमी कर रहे हैं। अल्लाह आप दोनों को बहुत खुश रखे। वो इन कपड़ों को हाथ से धोना पड़ता है। तुर्गुत साहब, अगर आपके पास वक्त है तो क्या आप यहां आ सकते हैं? अर्जेंट है, एक बहुत अहम मसला है। बहुत शुक्रिया, मुंतजिर हूं। आ जाओ। तकलीफ के लिए माफी चाहता हूं अम्मी। आओ हसन, आओ। अब क्या बात है? उस मसले की वजह से सारी रात सो नहीं सका मैं। खून के मसले की वजह से? ये कोई मामूली बात नहीं। ये बात किसी तौर पर भी काबिल कबूल नहीं। वारान ने रिवायात को फरामोश कर दिया। हाँ, जरा सोचिए अब हमारे खानदान का क्या होगा। अपनी फिक्र नहीं मुझे,
मेरी परेशानी आप और मेरे भाई हैं। हमने उन्हें जिंदगी तोहफतन दी है जिन्होंने मेरे भाई को मफलूज कर दिया था। ये सब ठीक नहीं हो रहा अम्मी, हमें कुछ करना होगा। बाकी मारान सरबराह है, जो चाहे कर सकता है। मुझे इस तरह खामोश रहने पर गुस्सा आता है। हम भी इसी खानदान के फर्द हैं। गलत तो नहीं कहा ना अम्मी? आप खामोश क्यों हैं? फिरात को बुलाओ तुम। फिरात को? कदर साहिबा, इसे धो दिया है, मगर डालूं कहाँ जानती नहीं मैं। तुमने मुझसे क्यों नहीं कहा बेटी? मैं धो देती। मोहतरमा ने देते वक्त कहा था कि खुद धोना है मुझे। इसे मुझे दे दो। बिल्कुल नहीं, आप मुझे बताइए, मैं खुद डालूंगी। मैं नहीं चाहती कि आपको मेरी वजह से परेशानी हो। ठीक है, यहाँ से गार्डन की तरफ जाओ और फिर उसके पीछे ही तुम्हें स्टोरेज दिख जाएगा। बहुत शुक्रिया आपका बताने के लिए। जीते रहो बेटी। खुशामदीद सबको। शुक्रिया बेटी। खुश आमदीद। गुड मॉर्निंग। ज्यादा ही सर पर चढ़ा रहे हैं, हम सही से जानते नहीं हैं इसको अभी। अब छोड़ो भी जेवरी है, ये अपनी जान पर खेलकर रकम वापस लेकर आया था। अगर बदनीयत होता तो वापस आता। ये ऐसी बातें करने का वक्त है क्या? तुम्हें नजर नहीं आ रहा कितना काम है? ये भी तो हो सकता है उसने ये सब कुछ खुद प्लान किया हो। हाँ, हो सकता है वो चोर उसके दोस्त हो और शायद उसने ये सब हमारा भरोसा जीतने के लिए किया हो। मुमकिन तो है। बिल्कुल भी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। हमेशा ये मत कहा करें जेवदत कि कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है। याद है क्या कहा था मैंने आपको कि मेरा भाई हैम्बर्ग की पुलिस स्टेशन में काम करता था। उसने मुझे बहुत कुछ बताया है। जरा याद करने दे। हाँ, याद आ गया मुझे। सब लोग अच्छे नहीं होते। मेरी जान, ये बातें हैम्बर्ग में होती होंगी, यहाँ पर नहीं। खुदा के लिए बस भी करो, मुझे बहुत काम करना है। खुदारा बस करो अब। कॉल आई थी किसी की, चलो चलकर चेक करते हैं। फोटो देखने के बाद जाओ जाओ, जल्दी जाकर चेक करो।